الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد قال الله تبارك وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم بہت ہی احترام کے قابل عزت اور اکرام کے لائق بزرگوں اور عزیز دوستو گزشتہ جمعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا چوتھا سال اور پانچواں سال تقریباً نصف اس کے حالات بیان ہوئے. پہلے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ظلم و ستم کفار نے کیے تھے اس کا بیان رمضان سے پہلے ہو چکا ہے. وہ بالکل ہجرت تک کے جو مظالم تھے وہ ایک ساتھ بیان کر دیے گئے تھے. اب یہ جو تقریباً ڈیڑھ سال کا عرصہ یہ صحابہ کرام پر جو مظالم ہوئے اس کا بیان ہوا. جب ظلم و ستم بہت زیادہ ہو گیا, جب مدینے میں رہنا یا جب مکے میں رہنا دوبھر ہو گیا, اسی زمانے میں سورہ کہف نازل ہوئی جس کے بارے میں حضور نے ہم سب سے کہا ہے کہ ہم بھی اس کو ہر جمعہ پڑھے سورہ کہف کو, خصوصاً اس کی ابتدائی 10 آیات اور پھر بعد میں آخری آیتیں. یہ آیتیں دجال کی آمد کے زمانے میں اس کے فتنے سے بچانے کے لیے, اس میں بڑا پیغام ہے ہمارے لیے, بڑی نصیحت کا تسلی کا سامان ہے. اس کا وقت ملا تو تھوڑی سی اور گفتگو حبشہ کی ہجرت کے بیان کے بعد کیا جائے گا. گزشتہ بیان اسی پہ ختم ہوا کہ سورہ کہف کے اندر کیا کیا نصیحتیں اور حکمتیں بیان کی گئی ہیں. بہرحال یہ تقریباً ڈیڑھ سال کا جو ظلم و ستم کا شدید عرصہ تھا, اس کے بعد سورہ زمر کی بھی آیتیں نازل ہوئی جس میں اشارہ ہوا کہ کسی علاقے میں اللہ کے نیک بندوں پر زمین تنگ ہو جائے وہ ہجرت کر سکتے ہیں, اللہ کی زمین بہت کشادہ ہے. اس کے بعد ہجرت حبشہ ہوئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ جانتے تھے کہ حبشہ کا جو بادشاہ ہے اسحمہ نجاشی وہ ایک انصاف پسند عادل بادشاہ تھا اور اس کی حکومت میں لوگوں پر کسی پر ظلم نہیں ہوتا تھا. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا کہ وہ ظلم و ستم سے جان چھڑانے کے لیے حبشہ ہجرت کر سکتے ہیں. تو رجب کے مہینے میں 5 رجب کو پہلا گروہ جو ہے یہ نکلا جس میں 12 مرد تھے اور 4 عورتیں تھیں, اور اس گروہ کے امیر تھے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد بھی تھے. چنانچہ اس ہجرت میں ان کے ساتھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت رقیہ بھی تھی. یہ ہجرت ہوئی ہے حبشہ کی طرف. حضور نے فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد, حضرت لوط علیہ السلام کے بعد یہ پہلا خاندان ہے
पहला घराना है जो अल्लाह के रास्ते में अपना घर छोड़ रहा है, अपना वतन छोड़ रहा है। एंड इसमें हुजूर के दामाद और बेटी थे, तो ये अल्लाह के लिए अपना घर छोड़ना, अपना वतन छोड़ना, वतन छोड़ना आदमी के लिए बहुत मुश्किल होता है। इस दौर में तो खैर उतना मुश्किल नहीं है लोगों को एक इलाके से दूसरे इलाके में जाना। वतन को छोड़ना बार बार कसरत से होता है मुख्तलिफ अगराज से। पहले ज़माने में लोगों को पूरी ज़िंदगियां गुजर जाती थी किसी एक ही वादी में रहते हुए, किसी एक इलाके में, उसके चप्पे चप्पे से शदीद मोहब्बत हो जाती थी, बहुत मोहब्बत होती थी अपने वतन की जगह से, वहाँ के मौसम से, वहाँ के मनाजिर से, वहाँ के लोगों से। तो बहरहाल बहुत बड़ा मसला होता है अपने वतन को छोड़ना। तो हुजूर ने तारीफ़ फरमाई कि ये पहला घराना है जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घराने के बाद सिर्फ अल्लाह की खातिर अपना घर छोड़ रहा है। ये लोग रात की तारीकी में, अंधेरे में एकदम खामोशी से, चुपके से रवाना हुए ताकि कुरैश को इनके निकलने का पता ना हो। बहर अहमर की तरफ इनका रुख था, वहाँ पर जो बंदरगाह थी जहाँ से पानी का सफ़र होता है शुएबा, वहाँ ये लोग पहुँचे। खुशकिस्मती की बात ये हुई कि जैसे ये लोग बंदरगाह पहुँचे, वहाँ पहले से दो कश्तियाँ तिजारती मौजूद थी जो सफ़र पर निकल रही थी। चुनांचे जैसे ये वहाँ गए, इनको फौरन सवारी मिल गई और इन लोगों ने आफियत से पुरसकून अंदाज में ये निकले और हबशा पहुँच गए। कुछ देर से, कुछ वक्फे से कुरैश को इत्तला मिली तो फौरन उन्होंने पीछा किया और पीछा करते करते साहिल समंदर तक वो आ गए। लेकिन जब तक कि वो साहिल पर पहुँचते ये कश्तियाँ निकल चुकी थी। इस तरह से वो लोग नाकाम हुए, नामुराद हुए। तो इस तरह से ये पहली हिजरत हुई। उसी साल, ये तो रजब का वाकया है, रमज़ान में एक वाकया हुआ कि एक मर्तबा हरम में पूरे कुरैश के बड़े बड़े सरदार मौजूद थे और कौम के बड़े बड़े लोग मौजूद थे। अल्लाह के नबी अचानक लोगों के बीच में खड़े हुए और सूरह वन नजम की तिलावत की। इसमें वही के आने का, पहली मर्तबा फरिश्ते के आने का, और फिर बेहतरीन अंदाज में मौसिर तरीन अल्फाज है आयतों के, तीन सफ़े का सूरा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर तिलावत की, मजमे में तिलावत शुरू कर दी। आम तौर पे कुफार सुनते नहीं थे। उन लोगों की पॉलिसी क्या थी, एक माहौल उन्होंने बनाया हुआ था कि जब कभी आप कुरान पढ़ें तो शोर कर दिया जाए, इतने चीख पुकारा करो कि कोई सुन ही ना सके। कुरान मजीद में उनकी पॉलिसी बताई गई, ला तस्माऊ लिहादल कुरआन वलगौफी, कि इस कुरान को सुनो मत और खूब शोर करो, लअल्लकुम तगलिबून, ताकि तुम गालिब आ जाओ। इस तरह से तो वो अक्सर सुनते नहीं थे। लेकिन जो हुजूर ने पूरे मौजूदगी में अचानक सूरह शुरू कर दी, तो अब अचानक तिलावत से जो आयतों में जो दिलकशी थी, जो ताजगी थी आयतों के अंदर, और अल्लाह के कलाम की जो अजमत थी, والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى। सिर्फ नमूने के लिए मैंने दो तीन आयतें पढ़ दी, ऐसी तीन सफ़े हैं। फिर हुजूर पाक की आवाज़, कलाम का जो ज़ोर है, तासीर है, उसमें वो लोग ऐसे मदहोश हो गए, उनको याद ही नहीं रहा कि हमारी पॉलिसी सुनने की नहीं है, शोर करने की। और सूरत की शुरुआत ही ऐसी है कि वो उसमें खो गए, वो लोग ऐसा सुनने में मस्त हो गए कि और कोई सोचने का उनको मौका ही नहीं मिला। यहाँ तक कि पूरे तीन सफ़े की सूरत
हुजूर पढ़ते चले गए, वो लोग मदहोश होके सुन रहे हैं, पूरे उसके अंदर पूरे सरदार मौजूद है, पूरे बड़े बड़े लोग मौजूद हैं। अब आखिर की जो आयतें हैं वो दिल दहला देने वाली है, उसमें अज़ाब की धमकी है, अगर नहीं मानोगे तो अज़ाब है, सख्त अज़ाब की धमकी की दिल को दहलाने वाली आयत के साथ एकदम आखिरी आयत है, सजदा करो, एक अल्लाह उस अल्लाह की इबादत करो और सजदा करो। मैं आयत इसलिए नहीं पढ़ूँ फिर आपको सजदा वाजिब हो जाएगा। तो चूंकि एक तसलसल से सुन रहे थे, खोए हुए थे, आखिरी में एकदम धमकी अंदाज और फिर फौरन सजदे का हुक्म, ऐसा असर हुआ कि हुजूर फौरन सजदे में गिरे तो पूरे कुफार सजदे में गिर गए, बड़े बड़े जो सरदार थे सब सजदे में चले गए। तो उनको अपने ऊपर काबू ही नहीं रहा। तो जो हक बात का जो जलाल होता है वो जाहिर हुआ, उसकी जो तासीर है कि जो तकब्बुर करने वाले हमेशा मजाक उड़ाने वाले थे उनकी हठधर्मी भी जो है वो भूल गए। बहरहाल सब ने सजदा किया, बाद में उन लोगों को एहसास हुआ कि अरे भाई जिंदगी भर जो हम लड़ाई लड़ रहे हैं कि तौहीद की हम मुखालफत कर रहे हैं, एक अल्लाह की इबादत की हम मुखालफत कर रहे हैं और आज हमने ख़ुद सजदा कर लिया, तो उस वक्त एहसास नहीं हुआ उनको, बाद में एहसास हुआ कि सारा ज़ोर जिसको मिटाने पर लगा रहे थे वो काम आज हमने ख़ुद कर दिया। उसके अलावा उस मजलिस में जो कुफ्फार मौजूद नहीं थे उन लोगों ने जब सुना कि सब लोगों ने सजदा कर दिया है कुरान को सुनकर, तो उन्होंने लानत मलामत शुरू कर दी, उन्होंने मजाक उड़ाना शुरू किया। अब इससे जान छुड़ाने के लिए कुफ्फार ने एक झूठी बात का बहाना किया, क्या कि नहीं नहीं वो उन्होंने उसमें हमारी जो बुलंद पाया देवियाँ हैं देवता हैं उनका बड़ा एहतराम से तस्करा किया है मोहम्मद ने, उस पर हम लोगों ने सजदा किया। तिलकल गरानी कुल उला व इन शफात हन लतुरतजा, कि ये बुलंद पाया देवियाँ हैं और इनकी शफात की उम्मीद की जा सकती है, ये उन्होंने पढ़ा है इस वजह से हमने सजदा किया। हालांकि ये सारी झूठी बात थी और उन लोगों की आदत ही थी झूठे बहाने करना, बस अपनी जान छुड़ाने के लिए उन्होंने इस तरह से एक झूठा दावा किया। अब इसकी इत्तला वहाँ हबश के लोगों को दूसरे अंदाज में मिली, वाकया कुछ था लेकिन हबश जो हिजरत करके गए थे उनको इस तरह से खबर पहुंची कि मक्के वाले मुसलमान हो गए, सब काफिर सब सजदा कर लिए हैं, सब मुसलमान हो गए, इस तरह से वहाँ बात पहुंची। तो फिर वो लोग वहाँ से शव्वाल में वापस हुए। अब बिल्कुल जब करीब आ गए मक्का पहुँचने के लिए, एक दिन का सफ़र बाकी रहा, तब उनको हकीकत का पता चला कि वो थोड़ी देर के लिए सजदा था, उन लोगों ने इस्लाम कबूल नहीं किया है बल्कि और सख्ती कर रहे हैं। अब एक दिन का फासला रह गया था तो कुछ लोग तो वापस चले गए और कुछ लोग जो है मक्का आ गए, वहाँ का जो उसूल था कि मक्के के किसी आदमी की पनाह मिल जाए तो आ सकते थे, तो कुछ लोगों की पनाह लेकर वापस हो गए लोग। अब जो है महाजरीन वापस आ गए तो कुफ्फार मक्का का जोश और बढ़ गया, आम मुसलमानों पर तो जुल्म कर ही रहे थे, ये जो हिजरत करके आए उन पर ख़ास तौर पर जुल्म सितम में इजाफा हुआ, ख़ानदान वाले जो जो लोग भी अपने ही ख़ानदान वाले खूब सताते थे, क्योंकि इनको मालूम हुआ था कि यहाँ से हफ्शा गए हैं तो हफ्शा में इनके साथ अच्छा सलूक हुआ है, तो उससे उनका गुस्सा और बढ़ गया। चुनाचे आने के बाद वो बहुत जुल्म करने लगे, चुनाचे मजबूर होकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा हुक्म दिया कि भाई ऐसे हालात हैं हफ्शा की हिजरत करो, मगर अब की हिजरत करना बहुत मुश्किल था, ज़्यादा मुश्किल आती, इसलिए कि मक्के के कुफार चौकन्ना थे, उनकी निगरानी सख्त हो गई थी, लेकिन ये जो मुसलमान हैं उनसे भी ज़्यादा चौकन्ना निकले, मुस्तैद निकले, एक्टिव निकले, और अल्लाह अब जो अल्लाह चाहते हैं तो
कोई कितना सख्ती करे रास्ता निकल ही जाता है। अल्लाह ने आसानी ऐसे की कि इनके गिरफ्त करने से पहले, कुरैश के रोकने से पहले ही ये लोग हबशा तक पहुंच गए। दूसरी हिज्जत जो हुई रोक नहीं सके कुफार मक्का, इतने चौकन्ना होने के बावजूद भी, हालांकि तादाद भी बड़ी थी। इस दफ़ा जो लोग गए हैं तो 82 या 83 मर्द थे उसमें। एक है हज़रत अम्मार बिन यासिर, उनके बारे में इख्तलाफ हो गए थे या नहीं गए थे, और 18 या 19 औरतें। इस तरह से 100 से ऊपर तादाद, इतना बड़ा काफिला निकल के वहाँ पहुँच गया, वो लोग चौकन्ना होने के बावजूद भी पकड़ नहीं सके। तो इस पे कुरैश को बहुत दुख हुआ, खलक हुआ, बेचैनी हुई कि जान बचाकर ये लोग हमसे अब अमन की जगह पे पहुंच गए, अब क्या करना चाहिए। चुनाचे उन्होंने जो दो आदमी को, हज़रत अम्र बिन आस जो बाद में सहाबी बन गए लेकिन उस वक्त तो काफिर थे, अम्र बिन आस और अब्दुल्ला बिन रबिया, ये लोग समझदारी में मशहूर थे। दूसरे मुल्कों को जो सफ़ीर बना के भेजा जाता है, आमतौर पर ज़हीन लोगों को भेजा जाता है, तो ये गहरी समझ बूझ वाले, सियासी दरबारों का तजुर्बा रखने वाले थे। इनको सिफारती मुहिम पे भेजा और कहा कि भाई अब जाए। नजाशी के लिए भी उन्होंने अच्छे अच्छे तोहफे, कीमती कीमती तोहफे बादशाह के लिए भेजे, और नजाशी के दरबार में जो मज़हब के जो बड़े ईसाई इलाका था, तो उनके जो बितरीक थे उन लोगों के लिए भी अच्छे अच्छे तोहफे भेजे, और कहा कि जाके पहले बितरीकों को और बादशाह को तोहफे दे देना पहली मुलाकात में, फिर उसके बाद जाके अपनी बात रखना। चुनाचे उसी एतबार से लोग कीमती तहाइफ लेकर गए, बादशाह को भी दिया, और फिर जिनकी दरबार में बात चलती थी मजहबी रहनुमा, उन लोगों को भी तोहफे देकर अपनी बात सुना के उनको अपना हमनवा बना लिया। और बितरीकों ने वादा किया कि हाँ जब आप लोग बात रखेंगे तो हम बादशाह को मशवरा देंगे कि ये मक्के के आए हुए लोगों को आप लोगों के हवाले कर दें, हम तायद करेंगे। जब वादा ले लिया, तोहफे पहुँच गए, उसके बाद ये लोग बादशाह की खिदमत में गुफ्तगू के लिए हाजिर हुए। तो कहा हज़रत जाफ़र रज़ियल्लाहु अन्हु को, जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा साथ भाई थे, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के बड़े भाई हैं, उनको जो है लोगों ने मुतकल्लिम बनाया। तो उन्होंने खड़े होकर अर्ज़ किया, आए बादशाह। अच्छा, इन लोगों ने हज़रत जाफ़र कर, ये कुफ्फार का जो वफद था, कुफ्फार के वफद ने जाके जो अर्ज़ किया वो बात ही मैंने नकल नहीं की मैंने, तो कुफ्फार ने अर्ज़ किया ये दोनों ने, आए बादशाह आपके मुल्क में हमारे कुछ नासमझ नौजवान भाग कर आए, जैसे भोलेपन से, जैसे हमारे नौजवान हैं नासमझ हैं भाग कर आए हैं, इन लोगों ने अपनी कौम का दीन छोड़ दिया है और आपके दीन में दाखिल भी नहीं हुए। अब उसको उभारने के वास्ते उसके दिल में कोई हमदर्दी नहीं रहे बादशाह कि अपनी कौम का दीन भी छोड़ दिया इन्होंने और आपका जो दीन है उसमें आते तो कोई बात नहीं थी, आपका दीन जो है उसमें भी ये लोग दाखिल नहीं हुए बल्कि एक नया दीन ईजाद कर लिया। तो हम जो है आपकी खिदमत में जो है हाजिर हुए हैं, ऐसा दीन इन्होंने ईजाद किया है जो हम जानते हैं ना आप जानते हैं, बिल्कुल कोई नहीं कहता ऐसी बातें लोग कह रहे हैं। तो हम आपकी खिदमत में आए हैं, इनके वालिदैन और इनके चचा और ख़ानदानों के, कबीलों के, कुंबे के बड़े जो अमायदीन हैं उन्होंने हमको भेजा है लाने के लिए, आप ये नौजवान हमारे हवाला कर दें, क्योंकि इनके जो ज़िम्मेदार हुए इन पर अच्छी नज़र रखते हैं, कड़ी नज़र रखते हैं, इनकी खामी क्या है और इनको क्या सज़ा होना चाहिए इसके असबाब को वो बेहतर जानते हैं, कैसे इनके साथ मामला करना चाहिए वो बेहतर समझते हैं, इसलिए आप हमारे हवाले कर दीजिए। जो बितरीक थे वहाँ उनके मज़हब के रहनुमा लोग, उन्होंने भी कहा कि बादशाह सलामत ये लोग ठीक कह रहे हैं, इनके लोग हैं, इनका मामला इनके ही हवाले करना ठीक है, इसलिए ये मुहाजरीन को इनके हवाले कर दीजिए। और नजाशी जो बादशाह था
उसके दिल में बात आई कि भाई मामले को गहराई से समझना चाहिए, सुना सुनी में काम नहीं होना चाहिए। तो उसने मुसलमानों को बुलवाया। अब मुसलमानों ने जाने से पहले तहिया कर लिया कि जो सच है वो बोलेंगे, चाहे नतीजा कुछ निकले। कोई वहाँ पॉलिसी की टाइप की बात नहीं करेंगे जैसे कुफार ने किया है। जो सच है हम बता देंगे, अपना अकीदा जो भी हम सच सच बता देंगे। वहाँ पहुँचे तो नजाशी ने पूछा, ये कौन सा दीन है कि जिसको इख्तियार करके तुम लोगों ने अपनी कौम से भी अलहदगी इख्तियार कर ली और फिर हमारा दीन भी तुमने कबूल नहीं किया। अरब में नसरानी कबाइल भी थे, ईसाई कबाइल भी थे और मुश्रिकीन थे, तो या तो इधर होना चाहिए या तो उधर होना चाहिए। तो तुम लोगों ने अपनी कौम से भी अलहदगी इख्तियार कर ली और फिर हमारा दीन भी तुमने इख्तियार नहीं किया। तो अब जो है हज़रत जाफ़र रज़ियल्लाहु अन्हु अबू तालिब के बेटे, उन्होंने जिनको तर्जुमान बनाया था, उन्होंने अर्ज़ किया, आए बादशाह इनका ये जो बयान है बहुत ही जामे है और बिल्कुल तुम्हारी सीरत की खूबी ये है कि बिल्कुल हूबहू अल्फाज महफूज है। तो आए बादशाह, हम एक ऐसी कौम थे कि जाहिलियत में मुब्तला थे, इल्म कुछ था नहीं, बस अंधेरे में थे, नावाकफियत का ज़माना था, डार्कनेस, जाहिलियत में मुब्तला थे। हम लोग बुतों को पूछते थे, मुर्दार को खा जाते थे, मुर्दार जो चीज़ें पड़ी हुई हैं उसको खा जाते थे, बदकारियां हम लोग करते थे और कराबतदारों का, करीबी रिश्तेदारों का जो है उनकी इज्जत नहीं थी, उनसे भी हम ताल्लुक़ तोड़ लेते थे बात बात पर, और जो पड़ोसी हैं, हमसाया हैं, उनके साथ भी बस सुलूक करते थे हम लोग। गर्ज ये कि हम में जो ताकतवर होता है वो हमारे कमज़ोरों को खा जाता था, हर ताकतवर कमज़ोर को दबाता था, जिसकी लाठी उसकी भैंस, जंगल का रास्ता हुआ। हम इसी हालत में थे तो अल्लाह ने हम ही में से एक रसूल भेजा, उसकी आली नसबी हम पहले से जानते थे, कितने ऊंचे ख़ानदान का है, पाकीज़ा ख़ानदान का है, और उसकी पाक दामनी को भी हम पहले से जानते थे, कैसी लाइफ थी, कैसी पाक दामन, हर तरह के गुनाहों से, ऐब की चीज़ों से महफूज ज़िंदगी हम जानते थे। उसकी आली नसबी और उसकी पाक दामनी हम लोगों को पहले से मालूम थी। उस रसूल ने हमको अल्लाह की तरफ बुलाया और हमको ये समझाया कि सिर्फ एक अल्लाह पर ईमान लाएं, एक अल्लाह को मानें और सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करें, उसके सिवा जो पत्थरों और बुतों को हमारे माँ बाप और दादा वगैरह पूछते थे उनको छोड़ दें, उनको तर्क कर दें। उस नबी ने हमको हुक्म दिया कि सच ही बोलें और जिसकी अमानत हो उसको पूरा पूरा अदा करें और रिश्तेदारियों का हक अदा करें, खराबतदार जो हैं, करीबी रिश्ते वाले जो हैं उनको हम जोड़ के रखें और पड़ोसियों से अच्छा सलूक करें और हराम खोरी छोड़ें, हराम की कमाई, हराम की चीज़ें न खाएं और खून न बहाएं, बात बात पे लड़े झगड़े नहीं, और जो बेहयाई की चीज़ें हैं, फवाहिश हैं, उनमें हम मुब्तला ना हों, हम झूठ ना बोलें, हम यतीम का माल ना खाएं और पाक दामन औरतों पर झूठी तोहमत लगाने से नबी ने, ये रसूल ने हमको मना किया। और इस नबी ने हमको हुक्म दिया कि सिर्फ अल्लाह की इबादत करें, उसके साथ किसी को शरीक ना करें, हम नमाज पढ़ें, रोज़ा रखें और ज़कात का इसने हुक्म दिया है। इस तरह से इस्लाम के काम उन्होंने गिनाए कुछ, हमारे नबी ने ये हुक्म दिए हैं। हम उस पैगंबर को हम लोगों ने सच्चा मान लिया, हम उस पर ईमान ले आए और वो जो दीन लाए हम उसकी पाबंदी करने लगे, उसकी पैरवी करने लगे, सिर्फ अल्लाह की इबादत हमने शुरू की, किसी को शरीक बनाना हमने बंद कर दिया। उन्होंने जिस चीज़ को हराम कहा हमने उसको हराम समझा, उन्होंने जिस चीज़ को हलाल कहा हमने उसको हलाल समझा। इस पर हमारी ये कौम बिगड़ गई, हमारी कौम के लोग इस वजह से गुस्से में आ गए
और इन्होंने हम पर जुल्म सितम किया, दीन से हमको फेरने के लिए हमको फितनों में, सजाओं में मुब्तला किया, ताकि हम अल्लाह की इबादत छोड़कर शिर्क की तरफ आ जाएं। जो गंदगियां थीं उनको फिर से हम हलाल कर लें। जब इनका जुल्म और कहर बहुत सख्त हो गया और ज़मीन हमारे लिए तंग हो गई और हमारे और हमारे दीन के बीच में हमारी कौम रुकावट बन के खड़ी हो गई, तब हमने आपके मुल्क की राह ली है, आपके मुल्क की तरफ आए हैं, दूसरों पर हमने आपको तरजीह दी है, आपकी पनाह में रहना हमने पसंद किया है, और ये उम्मीद हमको रही है कि ऐ बादशाह आपके पास हम पर जुल्म नहीं होगा यहाँ आने के बाद। इस तरह से दीन की बात भी पूरी हिकमत से की और बादशाह को मायल करने की भी बात की आखिर में। नजाशी ने कहा कि वो पैगंबर जो चीज़ आपके पास लाए हैं उसमें से कुछ तुम्हारे पास है क्या, इन्हें जो वही वो लेके आए हैं आसमान से जो कहते हो तुम, उसमें से कुछ वही तुम्हारे पास है क्या, याद है या लिख के लाए हो, लिखी हुई है क्या तुम्हारे पास कुछ है। जाफर ने कहा है, तो उसने कहा सुनाओ, तो सूरह मरियम की इब्तदाई आयतें पढ़ के सुनाई, वो भी बड़ी मौसर आयतें हैं, और चूंकि ईसाई हज़रत मरियम से बहुत मोहब्बत करते थे तो वो वाक़या शुरू में काफ़ा आईन सौद ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا, वो भी बेहतरीन आयतें हैं, तो पूरा कुरान ही ऐसा है। तो बहरहाल सूरह मरियम की इब्तदाई आयत जो तिलावत की हज़रत जाफ़र ने, तो नजाशी खूब रोया, इतना रोया कि उसकी दाढ़ी जो है वो भीग गई, तर हो गई, और जितने उसकुफ थे वहाँ पर ईसाइयों के बड़े आलिम वो भी रोए, इतना रोए कि वो सहीफे लेके बैठते थे वो लोग दरबार में, और उनके सहीफे जो है भीग गए। नजाशी ने कहा कि ये कलाम और वो कलाम जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम लाए थे ये एक ही शमादान से निकले हुए हैं, एक ही शमा से निकली हुई रोशनी ये बिल्कुल है। उसके बाद इन दोनों से जो मक्के वालों की तरफ से आए थे अम्र बिन आस अब्दुल्ला बिन रबिया, उनको मुखातब करके कहा कि तुम लोग चले जाओ, मैं इनको तुम्हारे हवाले नहीं कर सकता, आप लोग ऐसे चले जाइए, और न कोई चाल अब इनके खिलाफ कोई दूसरा चल सकता है। उनको भी गोया जो बितरीक थे रिश्वत लिए हुए थे उनको भी इशारा दे दिया कि किसी की चाल भी नहीं चलेगी और तुम जो आए हो तुम्हारी भी नहीं चलेगी, अब तुम वापस चले जाओ। तब निकल के जा रहे थे तो अम्र बिन आस उन्होंने अपने साथी से कहा, खुदा की कसम कल मैं दरबार में एक ऐसा टॉपिक छेड़ूंगा कि इनकी जड़ काट के रख दूंगा, कल फिर आएंगे मेरे पास ऐसा टॉपिक है वो बोलूंगा तो ये ऐसा गुस्से में आ जाएंगे कि इन लोगों का खात्मा ही हो जाएगा, इनकी हरियाली जो है उसको जड़ से काट दूंगा। इब्ने रबिया ने कहा ऐसा नहीं करना, अगरचे ये लोग हमारे मुखालिफीन हैं, हमारे अकीदे से फिरे हुए हैं, लेकिन हमारे कुंबे के लोग हैं, हमारे ख़ानदान के लोग हैं, इनका कत्ले आम हो जाए, जड़ कटे, ऐसी हरकत मत करो। लेकिन अम्र बिन आस ने कहा कि नहीं, मैं तो बिल्कुल कल करके रहूँगा, आप इनका तो खात्मा ही होना है। बहरहाल दूसरे दिन फिर ये तो हाजिर हुए मक्के वाले दोनों, वहाँ जाके उन्होंने क्या कहा, अब ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो अकीदा था तो ज़्यादा मशहूर था कि अल्लाह के बेटे हैं कहते थे वो लोग ईसाई, खुदा ही बना के बैठे हुए थे, उसी पे उनके पूरे दीन धर्म का पूरा जोर उसी पे था। तो इन्होंने सोचा कि उसको छेड़ेंगे, इनका अकीदा तो उस सिलसिले में अलग, वो पहले दिन की आयतें तो मरियम की अजमत के बारे में थी, उसके बारे में तो दोनों का अकीदा कुछ अलग नहीं, ईसा के बारे में अकीदा अलग है, तो ये छेड़ूंगा। तो उन्होंने कहा ऐ बादशाह ये लोग ईसा इब्ने मरियम के बारे में बहुत बड़ी बात बोलते हैं, लोग बहुत ख़तरनाक बात बोलते हैं उनके बारे में। तो बादशाह ने इनको फिर बुला भेजा, इस दफ़ा मुसलमान ज़रा घबरा गए कि इनका असल अकीदा ही जो है वो है और हमारा अकीदा अलग है, मगर तय कर लिया
ये जो सच है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो अकीदा कुरान में है बस वही हम बोलेंगे, चाहे हमको रखे या कुछ भी करें, हमको तो हक बोलना है, नतीजा कुछ निकलेगा। अब यहाँ आने के बाद बादशाह ने पूछा, सवाल किया ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में, तो जाफर ने कहा हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में वही बात कहते हैं जो हमारे नबी लेकर आए हैं, यानी हज़रत ईसा अल्लाह के बंदे हैं, उसके रसूल हैं, उसकी रूह हैं, उसका वो कलिमा है जिसे अल्लाह ने कुंवारी पाक दामन हज़रत मरियम की तरफ इल्का किया। ये बिल्कुल कुरान की आयत का तर्जुमा है, रसूल हो व कलिमत हो अल्का इला मरियम, कि जो पाक दामन मरियम के तरफ अल्लाह ने जो कलमा इल्का किया, यानी जो हुक्म था कुन का हो जा, वो हुक्म जो है हज़रत मरियम के मुंह में फूंक दिया फरिश्ते ने, उससे हमल करार पाया। तो ये आयत जो थी वही मजबूर उन्होंने बयान किया कि बस अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह ने उसके रसूल हैं और अल्लाह का कलिम और रूह है, अल्लाह की रूह है, यानी अल्लाह की खास रूह है। रूह है का मतलब दूसरे लोग जो है माँ और बाप से पैदा होते हैं, उसमें बाप के नुतफे का असर होता है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो बाप के नुतफे से नहीं बने, वो कलिमा जो था रूह है ना वो उससे बने, डायरेक्ट रूह फूंक दी गई उसमें। तो अल्लाह की रूह है वो जो पाक दम मरियम के अंदर अल्लाह ने उतारा जिसको। अब ये बात सुनी तो नजाशी ने एक ज़मीन से एक तिनका उठाया, छोटा सा काड़ी का टुकड़ा तिनका उठाया और कहा अल्लाह की कसम जो कुछ तुमने कहा है हज़रत ईसा इस तिनके के भी बराबर उससे बढ़कर नहीं है, बस वैसे ही है। अब वो जो वितरीक थे जो ईसाइत के, वो सब हूँ करने लगे, वो सबको गुस्सा आ गया, सब अंदर से बेजारगी का इजहार कर रहे हैं, उनके अकीदे के खिलाफ बोल रहा है, हूँ कहा उन्होंने। तो बादशाह ने कहा अगरचे तुम लोग हूँ कहो लेकिन वो ऐसे ही थे, जाओ तुम मेरे मुल्क में अमन व अमान से रहो, मुसलमानों से उसने कहा जाओ आप सुकून से रहो, तुम लोग जो तुम्हें गाली देगा उस पर जुर्माना होगा, तुमको जो भी तुमको कुछ बोलेगा ना, न सिर्फ अमन का उसने ऐलान किया बल्कि जो भी मेरी रियाया वहाँ से तुमको कुछ बुरा भला बोलेगा तो उस पर जुर्माना होगा, तावान होगा। मुझे हरगिज़ गवारा नहीं है कि मैं तुम में से किसी को सताऊँ चाहे उसके बदले में सोने का पहाड़ मुझे मिल जाए। ने मक्के वालों ने तोहफे दिए थे ना तुमको सताने के वास्ते, मैं तोहफे लेके सताऊंगा, मैं किसी एक को सता नहीं सकता, चाहे सोने का पहाड़ मुझे दे दिया जाए। और जो हाशिया नशीन थे मुलाजमीन थे उनसे कहा कि ये लोग जो हदिये लाए थे पूरे वापस कर दो, मुझे इनकी ज़रूरत नहीं, खुदा की कसम अल्लाह ने मुझे जब मेरा मुल्क वापस किया तो अल्लाह ने रिश्वत नहीं ली थी, जब मुझे अल्लाह ने बादशाह बनाया तो अल्लाह ने उस वक्त रिश्वत नहीं ली कि मैं आज रिश्वत लूँ, और अल्लाह ने मेरे बारे में लोगों की बात कबूल नहीं की, उस वक्त मेरे बादशाह बनने की मुखालफत हो रही थी तो लोगों की बात अल्लाह ने कबूल नहीं की, तो मैं अल्लाह के बारे में लोगों की बात कबूल नहीं करूँगा, जो सच है वो बात कबूल करूँगा। ये रिवायत जो है इब्ने इसहाक की है, मशहूर जो हदीस के ये सीरत के रावी हैं। दूसरे सीरत लिखने वालों ने ये बात कही है कि अम्र बिन आस की जो हाज़िरी हुई है हफ्शा को वो जंग बदर के बाद हुई है, क्योंकि उसके बाद वो लेके आए थे वहाँ से, उस वक्त भी ऐसी गुफ्तगू नकल है किताबों में। बाज़ लोगों ने बाज़ सीरत लिखने वालों ने तदबीक दी है कि नहीं दो बार गए हों, एक बार नहीं गए हैं बल्कि दो बार गए हैं, बहरहाल तरजीह इसी बात को है कि एक ही बार गए हैं। इस तरह से मुश्रिकीन मक्का की चाल जो है नाकाम हो गई, वो लोग वापस नहीं आ सके। अब वो समझ गए कि हम जो भी अपना जुल्म सितार और अपना जो बुखार निकाल सकते हैं वो अपने मुल्क में ही निकाल सकते हैं, हम हर जगह जाके अपनी जो है तमन्ना पूरी नहीं कर सकते, ये उनकी उस बात समझ में आ गई। लेकिन ये जो रिज़ल्ट आया कि उनकी बात चली नहीं और मुसलमान महफूज हो गए, इससे उनके दिल में एक बात, उनके बीच में एक बात
खौफनाक बात ये बात उनके दिमाग में आई, बोलने वो लगे कि अब तो कुछ करना पड़ेगा, या तो कुव्वत से इस रसूल को रोक देना है, अपने जोर कुव्वत से इस रसूल को काम से रोक देना, अब आर अब आर पार की हो जाए। उनके दिमाग में आया कि हम इस तरह से इसको रोक नहीं सकते इस मामले को, या तो कुव्वत से रोक दें हम दावत तबलीग से इनको, या फिर इस रसूल के वजूद का ही खात्मा कर दें। ये बात उनके जहन में आई, मगर उनके सामने रुकावट ये थी कि हुजूर के जो चचा थे अबू तालिब, अपने कबीले के सरदार थे, वो एक चट्टान की तरह हुजूर की ताईद में खड़े हुए थे। अगर कलमा नहीं पड़ा था तो वहाँ के उसूल से अगर हुजूर को कुछ किया जाए तो जंग हो जाती, पूरा कबीला जो है साथ में आ जाता, इसलिए कि कबीले के सरदार ताईद में हैं। इसलिए उन्होंने समझा कि भाई अब तो आर पार की गुफ्तगू अबू तालिब से होना चाहिए कि या तो आप काम बंद करा दीजिए या फिर हम सबसे जंग के वास्ते तैयार हो जाइए। तो ये जो गुफ्तगू है वो अगली तकरीर के अंदर, अगले बयान के अंदर किसी मौके पे बताई जाएगी, किस तरह से फिर उन्होंने हज़रत अबू तालिब से गुफ्तगू में कैसी पॉलिसी अख्तियार की और कितनी क़ुव्वत से बात की। तो ये हिजरत हफ्सा का बयान था। तो इससे पहले सूरह कहफ जो नाजिल हुई उसमें गोया इशारा दिया गया था। अब देखिए, डेढ़ साल जुल्म हुआ फिर अल्लाह ने एक रास्ता खोल दिया। सूरह कहफ में जैसे इशारा था कि जुल्म होने के बाद ज़ुल्करनैन के इलाके में जुल्म हो रहा था, ज़ुल्करनैन के ज़रिए से मदद आई, याजूज माजूज जिस इलाके में लोगों को बहुत सता रहे थे, तो एक बाहर के बादशाह ज़ुल्करनैन को अल्लाह ने भेज के उनको ज़ालिमों से बचाया। तो सूरह कहफ नाजिल हुई, उसके बाद हबशा के बाहर के बादशाह के ज़रिए से जुल्म से अल्लाह ने बचाया। तो इस दौर के बारे में भी, यानी दज्जाल के दौर के बारे में भी कहा गया कि सूरह कहफ को मुसलमान कसरत से पढ़े। तो उसमें यही सबक है, हुजूर ने फरमाया था कि दज्जाल का जो दौर होगा उसमें बहुत ज़्यादा जुल्म होगा, दुनिया जुल्म से भर जाएगी। तो ईमान वालों के खिलाफ बहुत सख्त माहौल हो जाएगा। उसमें सूरह बकरा, सूरह कहफ पढ़ने के लिए कह रहे हैं। और सूरह कहफ से एक मज़मून ये भी निकलता है कि दज्जाल के दौर में जो जुल्म होगा वो इस बुनियाद पे होगा कि लोग बोलेंगे कि खूब तरक्की करेंगे हम, पैसे की अजमत की बात होगी, सब मिलके खूब पैसा कमाएंगे, दुनिया में खूब डेवलपमेंट करेंगे। अल्लाह की मानने की ज़रूरत नहीं, ये हुदूद ये क़ुयूद, उसमें ये नहीं है कि दज्जाल कोई मज़हब बदलवाएगा, इस मज़हब से उस मज़हब में, उस मज़हब से इस मज़हब, नहीं, लोग बज़ाहिर अपने मज़हबी में रहेंगे। इसलिए कि सूरह कहफ में दो भाइयों का जो तस्करा है वो वहाँ मज़हब बदलने का तस्करा नहीं, वहाँ वो लोग अपने मज़हब पे रहते हुए एक भाई कह रहा है कि ये जो पैसा है मेरा यही सब कुछ है, पैसा है तो मुझे कोई चीज़ का डर नहीं, क़्यामत वामत कुछ नहीं है, हिसाब किताब क़्यामत ये सब बातें कुछ नहीं है, पैसा है मेरे पास। तो सूरह कहफ से इशारा मिलता है कि पैसे की अजमत बहुत बढ़ जाएगी, लोग ज़ाहिर में मज़हब नहीं छोड़ेंगे, अमल में मज़हब छोड़ देंगे और पैसे के लिए सब कुछ करेंगे, अल्लाह के अहकाम को तोड़ेंगे। और ऐसे लोग सच्चे दीनदारों पर जुल्म करेंगे। और हुजूर ने फरमाया इतना जुल्म होगा कि दुनिया जुल्म से भर जाएगी, उतना जुल्म दुनिया में कभी भी नहीं हुआ। लेकिन उसके बाद फिर क्या होगा? सूरह कहफ में क्या है कि वो जो नौजवान थे, कुछ नौजवान ही ईमान पर थे, बाकी पूरी कौम कुफ्र वाली थी। तो उन्होंने कुफ्र से बचने के लिए एक गार में पनाह ली थी। हुजूर ने फरमाया कि दज्जाली दौर जब आ जाए तो जाके उसका सामना मत करो, फितनों की जो जगह हैं जहां पर ईमान जलता है वहां मत जाओ, बल्कि दूर रहो, हो सके तो जो है बिल्कुल जंगलों में कहीं ऐसी जगह पे बकरियां वकरियां लेके चले जाओ जहां पानी गिरता है, आप तरक्की याफ्ता एरियो में मत जाओ। लोग जो भाग भाग के जा रहे ना, जहाँ जहाँ तरक्की है वहाँ जाना चाह रहे हैं, जितना तरक्की की दौड़ में जाएंगे उतना इस फितने में मुतलब होंगे।
तो हुजूर ने बताया कि आप ये थोड़ा वक्त ऐसा है, जैसे वो लोग गार में जाके छुप गए थे, ऐसे ही ये दुनिया की दौड़ से ज़रा पीछे हटना पड़ेगा अपने दीन को संभालने के लिए। लेकिन जब वो लोग गए थे तो तन्हा थे, चंद लोग थे, लेकिन अल्लाह ने उनको सुना दिया, और जब जागे तो पूरा मुल्क मुसलमान हो चुका था। जब वो खाना लेने के लिए गए नींद के बाद उठकर, तो देखा पूरी दुनिया ही बदली हुई है, पूरे लोग ईसाई हो चुके थे, यानी पूरे लोग इस्लाम में आ चुके थे। तो ये भी इशारा है गोया सूरह कहफ में कि कुछ दिन जो है अपने को ज़रा बचा के रखना पड़ेगा, ज़माने की रफ्तार से, ज़िंदगी की दौड़ से ज़रा बचा के रखना पड़ेगा, उसके बाद फिर अल्लाह पूरे आलम में दीन को गालिब करने वाले हैं। और जिन इलाकों में जुल्म हो रहा है, जहाँ भी, उसमें इशारा ये दिया जा रहा है ज़ुल्करनैन के ज़रिए से कि याजूज माजूज पे जो जुल्म का, याजूज माजूज का जुल्म एक इलाके में हो रहा था, तो मजलूमों को मदद कहाँ से आई? बाहर से आई। ज़ुल्करनैन दूसरी जगह के बादशाह के ज़रिए से उनकी मदद आई, यहाँ भी हफ्शा में मदद बाहर से मिली। तो एक तो अल्लाह की ज़मीन वसी है, अल्लाह ताला कहीं से भी मदद पहुँचा सकते हैं। तो जुल्म के ज़माने के बारे में हिदायत है, और सूरह कहफ में ये बात बताई गई कि बज़ाहिर दुनिया में हालात ऐसे बन जाते हैं जिससे मालूम ये होता है कि हक के ख़िलाफ़ सब कुछ हो गया, सच्चाई के लिए अब जीना मुश्किल नहीं है, ऐसा लगता है कि सब कुछ उल्टा हो गया, लेकिन उसके पीछे उल्टे के नीचे सीधा रहता, छुपा हुआ रहता है। तो हज़रत खिज़र ने अच्छे खासे बच्चे को जो है गला दबा के मार दिया, तो देखने में गलत कर रहे हैं, और यतीमों की कश्ती पे उनको बिठाया गया था हज़रत खिज़र को, तो उन्होंने फौरन उनकी कश्ती तोड़ना शुरू कर दी। देखने में क्या है, यतीमों की कश्ती तोड़ रहे हैं, हकीकत क्या खुली बाद में कि कश्ती तोड़ नहीं रहे हैं, कश्ती को महफूज कर रहे हैं। तो बज़ाहिर जहाँ नुकसानात होते हुए नज़र आ रहे हों, अगर मुल्क में कहीं कहीं माली नुकसानात, जानी नुकसानात नज़र आ रहे हैं, कश्ती टूटती हुई नज़र आ रही है, तो सूरह कहफ की शक्ल में अल्लाह समझा रहे हैं कि वो कश्ती टूट नहीं रही है, कश्ती को बचाया जा रहा है उस तरह से। तो अल्लाह ताला का निज़ाम जो है उसकी गहराई को समझ नहीं सकते। ये इतना यकीन रखो कि पूरी कायनात अल्लाह के हाथ में है, ज़ालिमों को कुछ अरसे के लिए छोड़ दी जाए, उसमें हिकमत है, और सच्चाई को बिलाखिर कामयाब होना ही है। इसराइल का भी तस्करा है, वह हरामुन अला करियतिन अहलकना अन्नहुम ला यरजऊन हत्ता इज़ा फुतिहत याजूज व माजूज वहुम मिन कुल्लि हदबिन यंसिलून वक्तरब अल वादुल हक। अब ये सारी दुनिया में जो सहयोनियों की साजिश चल रही है, पूरी दुनिया में ग्रेटर इसराइल कायम करके यहूदियों का ऐसा कब्जा कि पूरी दुनिया को ग़ुलाम बनाया जाए, और पूरी दुनिया के तमाम वसाइल पर, पानी पर, ग़िज़ाओं पर, सब पे यहूदियों का कंट्रोल हो जाए, दुनिया मजबूर हो जाए जीने के लिए, पूरा इसका निज़ाम वो बना रहे, तो उसका भी तस्करा है। कुरान मजीद का सबसे मुश्किल मुकाम है जिसकी तफसीर में बड़ा इख्तलाफ़ है, हराम अल्लाह करे थे कि हमने हराम कर दिया था कि यहूदियों को फिर से बसना नहीं है वहाँ जाके, फिर जो है वहाँ जाके बस रहे हैं, और इस अंदाज में बस रहे हैं कि सारी दुनिया को कब्ज़े में लेने का उसको सदर मुकाम बना रहे हैं, जुल्म की बस्ती बसा रहे हैं। वहाँ फरमाया कि अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को ही ज़मीन का वारिस बनाएंगे आगे। यहूदियों, दज्जाल के पुजारियों, तुम समझ रहे हो कि सारी दुनिया पे कब्ज़ा तुम करोगे? नहीं, इस ज़मीन के वारिस तो नेक लोग होंगे। तो वो दौर चल रहा है, इसराइल की भी ग्रेटर इसराइल बनने की पूरी तैयारियां हो रही हैं, उसी का एक भाई ये हिंदुस्तान का ज़ालिमाना तबका भी है, ये चार दिन की चांदनी है इनकी, उसके बाद सारे आलम में हक आने वाला है। और पहले ही बताया गया है कि जुल्म होगा, मुसलमानों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, हक पर जमे रहना चाहिए, अल्लाह अपनी कुदरत से, इसमें जो कुछ वाक़ियात है अपनी कुदरत से है, हमारी तदबीरों का हिस्सा नहीं है इसमें। यानी दज्जाल की जो ताकत तोड़ी जाएगी
उसमें ऐसा नहीं है कि मुसलमानों की कोई तहरीक चलेगी, कोई दावती मेहनत होगी, ऐसा ऐसा नहीं है। गैबी अंदाज है तोड़ने का भी। ईसा आएंगे तो बिल्कुल गैब का एक मुजाहरा होगा, जिंदा आसमान से उतरेंगे। महदी के बारे में आता है कि अल्लाह ताला एक रात में उनका मामला ठीक कर देंगे, यानी वो पहले वो खुद नहीं जानते होंगे कि मैं महदी हूँ, लेकिन तवाफ काबा के दरमियान दूसरे लोग पहचान के उनके हाथ पे बैत करेंगे। वो एक छुपे हुए इंसान हैं जो अपने को खुद नहीं जानते, मगर सारे आलम को चेंज करने की उनकी जो ताकत आएगी वो एक रात में आएगी। एक रात में अल्लाह उनका मामला बनाए। इस वजह से अगर हम कुछ नहीं कर पा रहे हैं तो उससे मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। ये मतलब भी नहीं है कि कुछ ना करें, इसलिए कि वो वक्त एकदम आ गया, ये कैसे बोल सकते हैं। हर हाल में जो दीन के लिए कुर्बानियाँ देना है वो तो मुस्तकिल हुक्म है हमारा। हालात कुछ हो, हमारा काम है हम इस्लाम के लिए, दीन के लिए कुर्बानियाँ दें और जुल्म के खिलाफ हम खड़े हों, वो हमारा काम। हमको पता थोड़ी एकदम पक्का कि कब कुछ होने वाला है, लेकिन ये मिंजान बिल्ला होने वाला है। इस वजह से हालात की सख्ती पे परेशान नहीं होना। हर चीज़ जब खुली खुली बता दी गई है ऐसा ऐसा होने वाला है, वैसे ही हो रहा है, तो देख के ईमान बढ़ना चाहिए, ईमान घटने की बात क्या। तो अल्लाह तबारक व तआला से उम्मीद रखें, पूरी यकीन के साथ इस्लाम पर अमल करें। अल्लाह तबारक व तआला इस सारी सरजमीन को हक से आबाद फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।